everyone. Welcome to Arihant Padhaku. This is February month and a few more days left for your examination. I'm hoping ki aapko bahut is time pe pressure ho raha hoga. Itne sare subjects, chapters, how to revise, how to clear it up. So agar aapne meri last video dekhi ho, so business studies ko kaise revise karna hai, ye maine aapko sikhaya tha. I am Prapti Grover, your business studies expert. And today the most important asked questions of the student, ma'am, exam mein kya aane wala hai? Kya aane wala hai? I cannot tell you exactly, but yeah, I can help you with most expected questions of CBSE 2020. I'm sure this video will help you in cut-shorting what to study and what not to study. So, aaj hum un topics ki baat karenge jo expected hai ki is baar hi CBSE boards mein aayenge. So, before telling you the topics ki kis kis pe aapko zyada emphasis karna hai, let's get back to CBSE board 2018-2019 and this year's sample paper kya kehta hai. So, I'll directly take you to the analysis of 2018 board paper 19 and CBSE sample paper 19-20. So, there are 12 chapters in business studies, starting with book A, Nature and Significance of Management. In 2018, yahan pe 5 marks ke total questions aaye. 2019 mein CBSE ne usko 7 marks ka kar diya. Aur agar is baari dekha jaye, to sample paper mein fir se 5 number ke question the. 5 number means total 5 number, which includes 1 mark questions, 3 mark and 5 mark as well. Principles of Management, which is second chapter. 2018 mein uski weightage 6 thi, 2019 ke paper mein uski weightage reduce karke 4 ho gayi aur is baari ke sample paper mein total 6 mark ke questions hai is chapter se. Seeing to business environment, 2018 mein ye 5 marks ka tha, 2019 mein board ne isko 6 marks ka kar diya aur is baari sample paper mein bhi business environment mein 6 marks hi hai. Planning chapter mein se dekhe to 2018 se 6 mein aur 2019 mein 8 ho gaya hai. और इस बार अगर CBSE का सैंपल पेपर देखे तो उन्होंने 6 मार्क्स का ही उसे मेंटेन किया गया है. ऑर्गेनाइजिंग चैप्टर विच वाज ऑफ 8 मार्क्स इन 2018's पेपर, 2019 में उसे 6 मार्क्स में से दिया गया और सैंपल पेपर 2019-20 में फिर से उसे 8 मार्क्स में ही दिया गया है. अगर हम स्टाफिंग चैप्टर की बात करें तो 2018 में 9 मार्क्स का उसमें से आया, 2019 के अंदर 10 और इस बार का सैंपल पेपर 19-20 उसे 7 मार्क्स देता है. Chapter 7, which is the directing of book 1, 2018 mein wo 7 marks ka tha, 2019 mein usme 9 marks ka aaya hai aur paper 19-20 mein wo 8 marks ka hi hai. Controlling chapter ki baat karte hain, 2018 mein controlling 4 marks ka tha, next year usse 3 marks ka bana diya aur is baare ka sample paper bhi 4 marks ka hi hai. Coming on to book B, Financial Management mein 2018 mein ye chapter 10 marks ka tha, 2019 mein there was a drastic change which includes only 4 marks aur is baar fir se CBSE ke sample paper mein wo 8 marks ka chapter hai. Financial Market mein 587, Marketing Management mein aap dekhenge 7-10-10 aur Consumer Protection mein 8-5-5. So agar main is pure ka analysis karu, so 4 chapters aise hai jo 30 marks aapko de sakte hai, which is Organizing, Staffing, Directing and Financial Management. So students who are just thinking to pass business studies can complete these 4 chapters and chote mote controlling and consumer protection jaise chapters bhi agar aap prepare kar le, means at least 5 chapters from the 12 chapters you will be clear pass. But saying that, ki ye sare questions ke answers aapke sahi hone chahiye. So now since you know the weightage of each chapter, aap clearly apna mind makeup kar sakte hai ki kaun se aise chapters hai jispe mujhe bahut emphasis dena hai and which are the chapters for an average student that I can ignore. So, ye analysis ka batane ka purpose sirf itna tha ki jab bhi aap apna revision kar rahe ho, to aapko kis chapter pe kitna focus karna hai, ye aapko clear rahe. So, agar main sirf is year ke sample paper ki baat karu, to main aapko ye bhi bata dungi ki kahan se 1 mark ke question, 3, 4 aur 5, 6, kiske kitne marks ke aaye hain. So, let's go to analysis of CBSE sample paper 2019-20. So, sample paper ke according, jo first chapter hai aapka, usme 2 questions 1 mark ke aaye hain aur 1 question 3 mark ka aaya hua hai. Principles of Management mein 1 question of 1 mark and 1 question of 5 marks hai. Business Environment mein there are 2 questions of 1 mark and 1 question of 1 mark, 4 mark. Planning chapter mein se 1 question 1 mark ka hai aur 1 question 5 mark ka hai, and now you can see ki kaise kaise marks ka bifurcation kiya hua hai. So, total jo aapke paas 1 mark questions hai wo 20 hai, 3 marks 5,
5 मार्क्स 3, 6 मार्क्स 3 एंड 4 मार्क्स के भी 3 एंड टोटल मेक्स टू 34 क्वेश्चंस. नाउ दिस वाज ऑल द एनालिसिस ऑफ सीबीएसई पेपर्स. नाउ लेट्स कम ऑन टू द इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स और द मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक्स ऑफ दिस ईयर. सो इफ आई बिगिन विद द फर्स्ट चैप्टर, सो फर्स्ट चैप्टर में सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक इज इफेक्टिवनेस एंड एफिशिएंसी. लास्ट ईयर भी इस पे क्वेश्चन था एंड स्टूडेंट्स आर वेरी मच कंफ्यूज्ड कि इफेक्टिवनेस क्या होता है और एफिशिएंसी क्या होता है. लास्ट ईयर के पेपर में इन दिल्ली देयर वाज अ 3 मार्क क्वेश्चन जहाँ पे आपको बताना था कि क्या वो इफेक्टिव है या वो एफिशिएंट है. सो दिस टॉपिक इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू नीड टू नो. सेकेंड, लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट अलॉन्ग विद द फंक्शंस. सो दे कैन बी अ केस स्टडी ऑफ से 3 to 4 मार्क्स जहाँ पे आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि सो एंड सो पर्सन किस लेवल ऑफ मैनेजमेंट पे काम कर रहा है और उसके क्या फंक्शंस हैं. या मे बी आपको फंक्शन ऑफ अब मैनेजर दे दिया जाएगा एंड यू नीड टू आइडेंटिफाई कि कौन से लेवल पे वो वर्क कर रहा है. दिस कैन बी 1 मार्क क्वेश्चन एज वेल. थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इज कैरेक्टरिस्टिक्स और फीचर्स ऑफ मैनेजमेंट. दिस कैन ऑल्सो बी आस्क्ड इन अ 1 मार्क क्वेश्चन और इन द केस स्टडी फॉर्म वेयर यू नीड टू कोट द लाइन और आपको बताना पड़ेगा कि कौन सी कैरेक्टरिस्टिक ऑफ मैनेजमेंट है. नेक्स्ट इज द कोऑर्डिनेशन पार्ट. कोऑर्डिनेशन की इंपॉर्टेंस, कोऑर्डिनेशन के फीचर्स और कोऑर्डिनेशन अपने में कॉन्सेप्ट, ये आपको पता होना चाहिए. एंड द लास्ट जो इस बार सीबीएसई के सैम्पल पेपर में भी था, द नेचर ऑफ मैनेजमेंट. सो व्हाई मैनेजमेंट इज एन इनएग्जैक्ट साइंस और इट इज नॉट अ फुली फ्लेज्ड प्रोफेशन और इट्स एन आर्ट, ये आपको क्लियर होना चाहिए. सो दीज आर द 5 वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ऑफ फर्स्ट चैप्टर विच यू कैन एक्सपेक्ट इन योर बोर्ड एग्जामिनेशंस. सो देर आर 3 सेट्स ऑफ पेपर, देर इज आउटसाइड दिल्ली, देर इज दिल्ली एंड देर इज फॉरन. और हर एक सेट में देर आर 3 डिफरेंट सेट्स, ए बी एंड सी. सो देर आर टोटल 9 पेपर्स इन सीबीएसई. सो ये 5 टॉपिक्स आप अपने पेपर्स के अंदर एक्सपेक्ट कर सकते हैं. कमिंग ऑन टू चैप्टर 2. चैप्टर 2 में आई शुड नॉट से दिस बट इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको उसमें सब कुछ ही करना पड़ेगा. लाइक प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट, ऑल 14 प्रिंसिपल्स ऑफ फेओल, 4 प्रिंसिपल्स एंड टेक्निक्स ऑफ टेलर. आपको हर एक प्रिंसिपल के अंदर क्या है यू नीड टू क्लियरली नो दिस बिकॉज दे आर वेरी इंपॉर्टेंट. एंड आई कैन नॉट टेल यू कि कौन सा प्रिंसिपल आएगा. प्रिंसिपल सारे ही इक्वली इंपॉर्टेंट है. सो आई डोंट वॉन्ट यू टू मिस एनी ऑफ द प्रिंसिपल और टेक्निक. सो सेकेंड चैप्टर में से प्रिंसिपल्स एंड टेक्निक्स अलॉन्ग विद द फीचर्स ऑफ प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट जो आपको कवर करके जाने चाहिए. नाउ द थर्ड चैप्टर विच इज़ बिजनेस एनवायरमेंट. डायमेंशंस ऑफ बिजनेस एनवायरमेंट आर मोस्टली आस्क्ड इन सीबीएसई पेपर्स. सो दैट्स इंपॉर्टेंट. सेकेंड, जो 2 टॉपिक सीबीएसई ने इंट्रोड्यूस किए हैं इस चैप्टर के अंदर, एक है मैनेजर रिस्पॉन्स टू चेंजिंग एनवायरमेंट एंड डीमोनेटाइजेशन. सिंस दीज 2 आर न्यू टॉपिक्स, सो आई वॉन्ट यू टू एम्फेसाइज ऑन दीज टॉपिक्स. आप बिल्कुल एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इस बारी मैनेजर रिस्पॉन्स पे क्वेश्चन हो सकता है और डीमोनेटाइजेशन, जहाँ पे डीमोनेटाइजेशन के फीचर्स हैं और उसकी इंपॉर्टेंस एज एन एडवांटेजेस ऑफ डीमोनेटाइजेशन है, ये पूछी जा सकती है. डायमेंशंस ऑफ बिजनेस एनवायरमेंट के अलावा अगर आप सीबीएसई का सैम्पल पेपर चेक करें तो इंपॉर्टेंस ऑफ बिजनेस एनवायरमेंट पूछी गई है अलॉन्ग विद कोटिंग द लाइन्स. सो इम्पॉर्टेंस ऑफ एवरी फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट एंड ऑफ एवरी कॉन्सेप्ट दैट यू हैव इज वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आप सीबीएसई के सैम्पल पेपर में देखेंगे तो मोस्टली आस्क्ड क्वेश्चंस आर ऑन इम्पॉर्टेंस ओनली. सो चैप्टर 3 में से अगर मैं कंक्लूड करूँ तो डायमेंशंस ऑफ बिजनेस एनवायरमेंट, इम्पैक्ट ऑफ गवर्नमेंट पॉलिसी, डीमोनेटाइजेशन, managerial response and importance of business environment, these 5 topics are very important. Let's move to the next chapter, which is planning. Ke andar types of plan, standing and single use ke alawa jo baki types of plan hai, like budget, strategy, objective, very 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 important. Aapko agar check karenge to is bari bhi question hai sample paper ke andar, last year bhi tha boards ke andar, so they are very important. Ho sakta hai ye question 1 mark ke form mein aa jaye या फिर केस स्टडी के फॉर्म में आ जाए जहाँ पे आपको उसे आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि ये कौन से टाइप ऑफ प्लान है. एंड एज आई सेड, इम्पॉर्टेंस ऑफ प्लानिंग, इम्पॉर्टेंस हर एक फंक्शन की आपको करनी है. लिमिटेशंस ऑफ प्लानिंग आर ऑल्सो आस्क्ड एज इन व्हाई प्लानिंग डज नॉट गारंटी सक्सेस. तो आपको वहाँ पर लिखना पड़ेगा कि वॉट आर द लिमिटेशंस ऑफ प्लानिंग एंड द प्रोसेस ऑफ प्लानिंग. सो प्लानिंग चैप्टर अपने में ही बहुत छोटा है, सो अगर आप इसे कवर कर लेंगे यू कैन ईजिली स्कोर 4 to 5 मार्क्स, जो कि इस बार सैम्पल पेपर में इतनी वेटेज के अंदर था. सो प्लानिंग के अंदर आई थिंक सो आप पूरा ही चैप्टर कर ले तो बेटर रहेगा. नाउ मूविंग ऑन टू 5th चैप्टर, ऑर्गेनाइजिंग. बहुत फिल्टर आउट करके 3 टॉपिक्स फ्रॉम ऑर्गेनाइजिंग चैप्टर. फर्स्ट इज डिफरेंस बिटवीन फंक्शनल एंड डिविजनल स्ट्रक्चर, वेरी इंपॉर्टेंट. ये बिल्कुल करके जाइए. यू शुड नो द डिफरेंस बिटवीन व्हाट इज अ फंक्शनल स्ट्रक्चर एंड अ डिविजनल स्ट्रक्चर और दोनों के क्या एडवांटेजेस और लिमिटेशंस हैं. द सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑफ दिस
ऑर्गेनाइजिंग चैप्टर विच कैन बी आस्क्ड इन बोर्ड्स इज डेलीगेशन एंड डिसेंट्रलाइजेशन. लास्ट 3 साल से रिपीटेडली इसके ऊपर क्वेश्चन आ रहा है कि क्या ये कॉन्सेप्ट डेलीगेशन है, क्या ये कॉन्सेप्ट डिसेंट्रलाइजेशन है, और इस बारे का सैम्पल पेपर भी डिसेंट्रलाइजेशन के ऊपर ही बात कर रहा है और उसकी इंपॉर्टेंस. तो डेलीगेशन डिसेंट्रलाइजेशन में डिफरेंस कि केस स्टडी में आप आइडेंटिफाई कर सके कौन सा कॉन्सेप्ट है और फिर उसके एडवांटेजेस, ये करने बहुत इंपॉर्टेंट है. थर्ड विच कैन बी अ 1 मार्क क्वेश्चन, व्हाट इज स्पैन ऑफ मैनेजमेंट और हाउ स्पैन ऑफ मैनेजमेंट अफेक्ट्स योर ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर और इफ माई ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर इज टॉल देन व्हाट विल बी स्पैन ऑफ माई मैनेजमेंट. ये 3 टाइप्स ऑफ क्वेश्चन बन सकते हैं स्पैन ऑफ मैनेजमेंट पे, और स्पैन ऑफ मैनेजमेंट जनरली आपसे 1 मार्क में ही पूछा जाएगा. रेस्ट फॉर्मल एंड इनफॉर्मल नॉट दैट इंपॉर्टेंट, बट आई वुड रिकमेंड कि एक बार आप उसको गो थ्रू कर ले. बट दीज 3 टॉपिक्स आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर CBSE पेपर 2020. नाउ मूविंग ऑन टू चैप्टर 6 विच इज स्टाफिंग. सिंस ऑर्गेनाइजिंग स्टाफिंग एंड डायरेक्टिंग की वेटेज ज़्यादा है, सो यू नीड टू कवर मोर टॉपिक्स इन दीज चैप्टर्स. स्टाफिंग में आपको 3ों का प्रोसेस पता होना चाहिए, रिक्रूटमेंट का, स्टाफिंग का एंड सिलेक्शन का, और प्रोसेस मीन्स स्टेप बाय स्टेप इन अ क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर. देन देर आर टाइप्स ऑफ ट्रेनिंग, देर आर ओनली 4 टाइप्स ऑफ ट्रेनिंग इन योर कोर्स, वो आपको करनी ज़रूरी है. एंड देन अगर रिक्रूटमेंट की बात करें तो जितने भी एक्सटर्नल सोर्सेज ऑफ रिक्रूटमेंट है दे आर ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. सो स्टाफिंग चैप्टर के अंदर आप प्रोसेस, एक्सटर्नल रिक्रूटमेंट एंड टाइप्स ऑफ ट्रेनिंग इसको ज़रूर कवर कर लें, इस पर आपके पास क्वेश्चन आएगा ही आएगा. नाउ लेट्स स्टार्ट विद डायरेक्टिंग चैप्टर. डायरेक्टिंग चैप्टर में आपका सुपरविजन हट गया है, सो अब आपके पास 3 चीज़ें हैं, मोटिवेशन और कम्युनिकेशन एंड देन देर इज लीडरशिप. सो इफ आई टॉक अबाउट मोटिवेशन, सो मोटिवेशन के अंदर इंसेंटिव्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, लास्ट ईयर भी उसके ऊपर क्वेश्चंस थे. और मोटिवेशन के अंदर मास्लो नीड हायरार्की थ्योरी, जहाँ पर आपसे पूछा जा सकता है केस स्टडी के फॉर्म में कि विच नीड्स आर फुलफिल्ड और विच आर अनफुलफिल्ड, ये 2 टॉपिक्स मोटिवेशन में से इंपॉर्टेंट. फीचर्स ऑफ मोटिवेशन शुड ऑल्सो बी डन बिकॉज दिस टाइम सैम्पल पेपर हैज आस्क्ड द क्वेश्चन अबाउट व्हाट आर द फीचर्स ऑफ मोटिवेशन. मूविंग ऑन टू कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन के अंदर बैरियर्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. आई वॉन्ट यू टू लर्न द कैटेगरीज एज वेल एज द सब कैटेगरीज. फॉर एग्जाम्पल डिस्ट्रस्ट आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सी कैटेगरी के अंदर आता है, या फिर लैक ऑफ अटेंशन जो है वो किस कैटेगरी में आता है. सो यू कैन एक्सपेक्ट अ 1 मार्क क्वेश्चन ऑल्सो और इन द फॉर्म ऑफ केस स्टडी. बैरियर्स के साथ साथ इस बार जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो उसके साथ ही केस स्टडी में इंटरलिंक्ड होता है, विच इज़ व्हाट आर द मेजर्स बाय विच यू कैन इम्प्रूव और यू कैन हैव इफेक्टिव कम्युनिकेशन. तो आपको जब केस स्टडी सॉल्व करनी है तो बैरियर्स तो आइडेंटिफाई करने ही हैं, प्लस उस बैरियर से रिलेटेड मैनेजर क्या ऐसे मेजर्स ले सकता है जिससे कम्युनिकेशन इम्प्रूव हो सके, ये भी आपको कवर करना है. सो ये 2 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आपके कम्युनिकेशन में. और अगर मैं बात करूँ आपका 3rd एलिमेंट विच इज़ लीडरशिप, सो लीडरशिप में देयर आर 3 स्टाइल्स, आपको वो 3ों स्टाइल्स के बारे में पता होना चाहिए. आपको सिर्फ आइडेंटिफाई करने के लिए पूछेगा इन 1 मार्क क्वेश्चन कि यहाँ पे कौन सा लीडरशिप फॉलो किया गया है. सो दिस इज ऑल इन डायरेक्टिंग चैप्टर. इंपॉर्टेंस ऑफ डायरेक्टिंग आई रिपीट हैव टू बी डन, हर एक फंक्शन की इंपॉर्टेंस आपको करनी है. मूविंग ऑन टू चैप्टर 8 विच इज कंट्रोलिंग, वेरी स्मॉल चैप्टर, आई डोंट थिंक सो देर इज एनीथिंग टू मिस आउट ऑन दिस चैप्टर. तो आपको कंट्रोलिंग का प्रोसेस भी करना है, और जब आप प्रोसेस कर रहे हैं सो आपको CPC विच इज क्रिटिकल पॉइंट कंट्रोल एंड मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन, इसके अंदर डिफरेंस क्या है ये क्लियरली पता होना चाहिए. सेकेंड, वॉट इज द इम्पॉर्टेंस ऑफ कंट्रोलिंग, दिस ऑल्सो नीड्स टू बी कवर्ड. सो 2 टॉपिक्स, 1 इज द प्रोसेस, 2 इज द इम्पॉर्टेंस ऑफ कंट्रोलिंग, ये दोनों ही आप कवर करेंगे. सो दिस वॉज ऑल फ्रॉम योर Part 1 book. नाउ लेट्स स्टार्ट विथ Part 2 book विच हैज़ 4 चैप्टर्स. मैं आपको बता देती हूँ Part A आपकी 50 मार्क्स की है और Part B आपकी 30 मार्क्स की है. सो Part B के अंदर जो आपका 1st चैप्टर आता है विच इज़ फाइनेंशियल मैनेजमेंट, इट कवर्स 3 इम्पॉर्टेंट डिसीजंस, एंड 3ों ही डिसीजंस इक्वली इम्पॉर्टेंट है. इवन अगर आप इन्वेस्टिंग डिसीजंस की बात करें तो उसमें कैपिटल बजटिंग और वर्किंग कैपिटल, ये भी इक्वली इम्पॉर्टेंट है. तो ये सारे डिसीजंस के फैक्टर्स अफेक्टिंग आपको अच्छे से पता होने चाहिए. आपके पास या तो डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा जो कि पिछले साल बोर्ड्स में आया हुआ है, या फिर आपके पास केस स्टडी के फॉर्म में आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि कौन कौन से फैक्टर है जिसने इस डिसीजन को मेरे इम्पैक्ट किए. सो 1 इज फैक्टर्स अफेक्टिंग द डिसीजंस, एंड 2nd इज ट्रेडिंग ऑन इक्विटी, वेरी इंपॉर्टेंट. ट्रेडिंग ऑन इक्विटी पे यू कैन एक्सपेक्ट अ न्यूमेरिकल क्वेश्चन और अ 1 मार्क क्वेश्चन, दैट व्हाट हैपेंस व्हेन ROI इज ग्रेटर देन इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स करके आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा. सो ट्रेडिंग ऑन इक्विटी एंड द फैक्टर्स अफेक्टिंग डिसीजंस, दीज आर द 2 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ऑफ ए फाइनेंशियल मैनेजमेंट चैप्टर. नाउ योर 10th चैप्टर विच इज फाइनेंशियल मार्केट. फाइनेंशियल मार्केट के अंदर ट्रेडिंग ऑन
how to trade in shares, the procedure for trading in shares is very, very important. CBSE ne is baari bhi sample paper mein question diya hai. Ab bache poochte hai, ma'am, it's a very lengthy process. There are 10 points in NCRT. Do we need to study all? Yes, you need to study all. Because you never know ki case study mein kahan par wo step start kiya jayega. To agar aapko step by step procedure yaad hoga, so you can directly link your answer with that. So aapko pura procedure yaad karna padega. Plus, what are the functions of SEBI? So there are three types of functions. Chahe wo regulatory ho, protective ho, ya fir development function ho, ya aapko achche se pata hona chahiye. So that agar question mein identify kiya jata hai, to aapko MCQ form mein usse pucha jayega ki bataiye regulatory hai, protective hai ya development function hai. To ye bhi aapko pata hona chahiye. Ek aur question jo is bari CBSE ne apne sample paper mein diya hai, wo hai what are the methods of flotation? So there are 5 methods of flotation. Or this is also important. CBSE ne is bare mein kabhi question pucha nahi tha directly, but lekin is bare aap umeed kar sakte hain ki aapke paper mein ye bhi a question hoga. Jo is bare CBSE ke sample paper mein nahi tha aur pucha ja raha tha pichle 2-3 saalon se, wo tha money market ke instruments. So since is saal CBSE ke sample paper mein nahi hai, I won't say ki ise mat kariye. This is also important. Money market ke instruments paancho ke paancho aapko acche se pata hone chahiye कि उनके अंदर क्या फीचर्स हैं, बिकॉज आपके पास 1 mark क्वेश्चन में आइडेंटिफिकेशन के लिए मनी मार्केट के इंस्ट्रूमेंट्स भी आ सकते हैं. नाउ द सेकेंड लास्ट चैप्टर विच इज मार्केटिंग मैनेजमेंट. मार्केटिंग के अंदर 4 P's आपको करने हैं, जिसमें से मैं 1 P करके आपको बताऊंगी कि कौन कौन सा क्या क्या इसके अंदर आपको पढ़ना है. स्टार्टिंग विद द फर्स्ट P, विच इज योर प्रोडक्ट. प्रोडक्ट के अंदर लेबलिंग, पैकेजिंग एंड ब्रांडिंग तीनों इंपॉर्टेंट हैं. आप ये तीनों कवर करेंगे, 1 mark क्वेश्चन मैक्सिमम इससे पूछा जा सकता है. सेकेंड पी आता है आपका प्राइस. फैक्टर्स अफेक्टिंग प्राइस आर वेरी इंपॉर्टेंट. CBSE के सैम्पल पेपर में इस बारी क्वेश्चन है इसके ऊपर. थर्ड पी विच इज फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन. फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन में कॉम्पोनेंट्स ऑफ फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन इंपॉर्टेंट है और CBSE के सैम्पल पेपर में भी इस बारी पूछा गया है. एंड द लास्ट पी इज प्रमोशन. प्रमोशन के अंदर सिंस यू आर लेफ्ट विद ओनली द कॉन्सेप्ट, सो आपको चारों प्रमोशनल टूल्स के बारे में पता होना चाहिए. That what is the difference between public relation and personal selling? What is the difference between advertisement and personal selling? Or kya sales promotion hota hai? So, is tarike se aap apne 4 P's cover kar chuke hain. Apart from this, what are the functions of marketing? Ek ye zarur kar lijiyega. And plus, philosophies are very important. Last year bhi iske upar question tha. Last to last year bhi iske upar question tha. To aapke paas 5 concepts ya 5 philosophies hain, which I want you to learn by heart. So, this was all from your marketing management chapter. Now coming on to the very sweet chapter and the last chapter, which is consumer protection. Isme har bari CBSE ek hi question poochti hai aapse and identify the right. So rights are very important. Aapko pata hona chahiye right to be heard, ya right to seek redressal mein kya difference hai, what is right to information. So sare rights aapko clear hone chahiye. Last year CBSE ka question tha aur usse last bhi pucha gaya tha 3-trial redressal system pe. जहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि कौन सा केस सुप्रीम कोर्ट तक जाएगा और कौन सा केस जो है मेरा वो नेशनल कमीशन पे ही स्टॉप हो जाएगा. सो ये सेकेंड इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस चैप्टर का. नाउ अपार्ट फ्रॉम दीज टू टॉपिक्स, यू कैन लर्न 2 मोर एग्जांपल्स ऑफ से व्हाट आर कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशंस और क्या रोल ऑफ कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन है. फिर भी अगर मैं इस पूरे चैप्टर में से कंक्लूड करूँ, सो राइट्स को मिस मत करिएगा. राइट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट एंड सेकेंड इज 3-trial redressal सिस्टम. सो I think so. I've covered all important topics which you can expect in CBSE 2020. I hope that you know this video will help you to revise in a better way and score good marks. Now, one more question that students ask me, ma'am, you have got a perfect score in business studies. How can we achieve it? So, first formula is to have clear conceptual knowledge. Second is how you present your paper. So, while you're presenting your paper, please try that you use only NCRT headlines. This will give a good impression of your answer sheet. Also, whenever you are answering, please write in points. Nobody wants to see a full paragraph. So, agar aap jitna points mein likhenge, aur points mein bhi jab aap likh rahe hain, so please give heading, underline that heading, and then explain what you want to say. So, if you answer like this in your 6 mark questions, I don't think so. If there are 6 points and 6 mark a question, any examiner will cut your point for that. But then there needs to be sufficient explanation for each point. But yeah, I'm emphasizing this again, ki jo bhi aap headline use kar rahe hain, please make sure ki wo NCRT ki ho. Also, I have told you what all topics are important for 1 mark question. So, kaise lengthy question ko answer karna hai, kaise 1 mark questions aapke aa sakte hain, I have told you all. I hope this video has helped you.
please don't get panicked for your board examination. Prepare well. And one thing, make sure that you have to believe in yourself. All the very best for your board examination. And if you have any problems, then please give me in a comment section. Thank you.